क्या आपने कभी सोचा है हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? चलिए 50 सेकंड में हम ये समझते हैं। हमारे शरीर में एक मांसपेशी होती है डायफ्राम, जो सांस लेने में हमारी मदद करती है। जब डायफ्राम अचानक से झटके से सिकुड़ता है तो आवाज़ की नली बंद हो जाती है और निकलती है हिक। अरे यही तो हिचकी है। हिचकी आने के आम कारण भी होते हैं, जैसे तेज़ी से खाना या पीना, पेट में गैस या सूजन होना, अचानक से डर जाना। ये है हिचकी के आम कारण। हमारे चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। यह है हमारा पहला वीडियो, इसलिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें।